This is chemistry chapter 1, matter around us, matter in our surroundings, I'm sorry. Okay, so moving on with the second part, the topic is change of states of matter. So we know that matter, which is in our surroundings, they exist in different states. So there are basically three states of matter, three: solid, liquid, or gas. Depending upon the conditions of temperature and pressure, a matter may exist in any of these three states. Matter not only exists in these three states, but also interchange its state depending upon the physical conditions of temperature and pressure around it. So if you heat solid, it changes into liquid. If you heat it further, if you heat the liquid further, then it changes into gas. If you cool a gas, it condenses into liquid. If you cool the liquid further, it solidifies into solid. The most familiar example of this is water, which can exist in all the three states. Water is basically liquid at room temperature. Normal conditions of temperature and pressure, water exists as liquid. But if you heat water, it becomes steam. If you cool water, it becomes ice. Steam is a gas, ice is a solid. If you heat ice, again it becomes water. If you cool steam, again it becomes water. So ice can convert into water, can convert into steam, can convert into water, can convert into ice. So we can see that the three states of matter show interchangeability. That means the states of matter can interchange from one form to another, from one state to another, by applying or by removing, by adding or by removing energy. That energy is basically in the form of heat. So what happens during the change of state inside the matter? So we have studied about the kinetic theory of matter. Kinetic theory of matter. You know what is kinetic theory of matter? You already know this. Number one, matter is made up of tiny particles, right? That's the first point of kinetic theory of matter. Then these tiny particles have spaces between them, and what do we call these spaces as? Intermolecular spaces. These tiny particles attract each other with a force. What is this force known as? Intermolecular force of attraction. And these tiny particles move according to the state in which they are. If they are in solid state, they will vibrate about their mean position. If they are in gaseous state, then they can move randomly. So that is known as intermolecular movement, motion of tiny particles. So these four characteristics, or these four points, are known as kinetic theory of matter. So on the basis of kinetic theory of matter, we can understand the change of state, the phenomena of change of state, in a better way, right? So how can we understand change of state on the basis of these four points? Okay, so we have to study a few experiments for this. First, we will study the effect of change of temperature on matter or state of matter. Okay, so to understand the change of state, we have to take a piece of about 100 to 150 grams of ice in a beaker.
Okay, we have to take 100 and or 150 grams of ice in a beaker. And after taking this, we have to hang a laboratory thermometer into it so that its bulb is in contact with the ice. Do you know what is a laboratory thermometer? A laboratory thermometer is a special kind of thermometer. You know what is a thermometer, right? Thermometer is a device which measures heat. I'm wrong. Thermometer does not measure heat. Thermometer measures the temperature. What is temperature? Temperature is degree of hotness or coldness. Remember this. Thermometer measures temperature, not heat. Temperature. And what is temperature? Temperature is degree of hotness or coldness of a substance. Temperature is a degree of hotness or coldness of a substance. So temperature tells us how hot or cold an object is, a substance is. And how can we know the temperature? By using thermometer. So we have a special thermometer here, laboratory thermometer. What is laboratory thermometer? It has markings from 0 degree, sometimes minus 10 degree to 110 degree, or 0 degree to 100 degree, depends. This is a expensive laboratory thermometer which has markings beyond 0 degree and above 100 degree. But if you ask for a normal laboratory thermometer, it will have a calibration from 0 to 100 degree. Right, so that's a laboratory thermometer, and it has a bulb. So what is a bulb? So if you see a thermometer, that's a thermometer, and here you see the bulb of the thermometer. This bulb has got mercury in it. Mercury. Why mercury? Because mercury is a metal, very good conductor of heat. So instantly on dipping it in any substance, it acquires the temperature of that substance. So if the temperature is high, then mercury starts expanding. If the temperature is low, then mercury starts contracting. And there is a thin capillary. Capillary means a tube inside this thermometer. So in that tube, this mercury will rise or fall, expand. If it expands, then it will rise. If it contracts, then the level of mercury will fall. And whichever level it reaches, that shows the thermometer by the, you know, numbers printed on the thermometer, calibrated on the thermometer. So that's how the thermometer works. You must be knowing how thermometer works. Nowadays, they don't use this thermometer. They use it only in specific conditions. Some people, they use it as at home also. That's known as clinical thermometer to measure the body temperature. Clinical thermometer. So clinical thermometer has markings in Fahrenheit, degree Fahrenheit, not degree Celsius, but degree Fahrenheit. Not degree Fahrenheit, just Fahrenheit, I think. Yeah. So Fahrenheit is another unit in which temperature is measured. Generally, we measure temperature, the atmospheric temperature or normal temperature in laboratory is also measured in degree Celsius. And another unit is Fahrenheit. So body temperature is generally measured in Fahrenheit. You must have heard that, you know, the temperature of body when there is some fever, it is around 101. So that is 101 Fahrenheit, not degree Celsius. If you convert this in degree Celsius, there is a specific method of converting, which is not our topic for today. You will understand that, you know, our normal body temperature is 38.5 degree Celsius, which is around 98.5 Fahrenheit, approximately. I'm not telling you exact figures, right? So this is 98.5 Fahrenheit is a normal body temperature, which converts into 38.5 degree Celsius. Tumhare body ka normal temperature 38.5 degree Celsius hota hai. ठीक है, तो वो Fahrenheit में measure करते हैं generally, और वो उसको जो जो इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं उसको क्लिनिकल थर्मोमीटर बोलता है. ठीक है,
तो डॉक्टर्स के पास क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है, घर पे भी तुम्हारा बुखार मेजर करने के लिए क्लिनिकल थर्मोमीटर है, लेबोरेटरी में लेबोरेटरी थर्मोमीटर यूज होता है। ओके, तो अब करना क्या है? सो वी हैव टेकन अ पीस ऑफ पीसेस ऑफ आइस इन अ बीकर, फिर उसमें लेबोरेटरी थर्मोमीटर हैंग कर दिया। तो बल्ब आइस के साथ कॉन्टैक्ट में है तो धीरे धीरे थर्मोमीटर में कौन सा टेम्परेचर दिखेगा? आइस का। ठीक है, आइस का टेम्परेचर कितना होता है? 0 से कम होता है, याद रखना। देन वी स्टार्ट हीटिंग द बीकर स्लोली ऑन अ फ्लेम, लो फ्लेम। ठीक है, नोट डाउन द टेम्परेचर व्हेन आइस स्टार्ट्स चेंजिंग टू वाटर। अब जब जैसे ही तुम नोट डाउन करोगे, आइस जैसे ही वाटर में कन्वर्ट होगा और तुम टेम्परेचर उसको नोट डाउन करोगे, यू विल नोट दैट इट इज 0 डिग्री सेल्सियस। सी, हो सकता है इनिशियली आइस, मैं तुम्हें फिगर दिखाता हूँ। हाँ, ये फिगर है। इनिशियली जब आइस को हमने मेल्ट करना शुरू किया और थर्मोमीटर उसमें डाला, तो इनिशियली आइस का टेम्परेचर 0 से कम होगा। ठीक है, लेस देन 0 डिग्री सेल्सियस, लेस देन 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होगा आइस का, मतलब माइनस में होगा, सपोज -5 डिग्री सेल्सियस। फिर जैसे उसको हीट करोगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा, -5, -4, -3, -2, -1, और ये क्या बन जाएगा फाइनली? 0 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, पर तो तुमने उसने क्या बोला है पता है? नोट डाउन द टेम्परेचर व्हेन आइस आइस स्टार्ट्स चेंजिंग इनटू वाटर, मतलब आइस कब मेल्ट होता है वो टेम्परेचर नोट करो। तो हमें पता है कि आइस का जो मेल्टिंग पॉइंट है, वाटर का मेल्टिंग पॉइंट है, वो 0 डिग्री सेल्सियस। तो आइस 0 डिग्री सेल्सियस पे वाटर में कन्वर्ट होता है, राइट? नोट द टेम्परेचर व्हेन होल ऑफ द आइस हैज बीन कन्वर्टेड इनटू वाटर, जब पूरा का पूरा आइस वाटर में कन्वर्ट हो गया है, वो भी टेम्परेचर नोट करो। अच्छा, तो जब आइस मेल्ट करना शुरू किया तो उसका टेम्परेचर कितना था? 0 डिग्री सेल्सियस। और सरप्राइजिंगली जब लास्ट पीस, लास्ट क्रिस्टल ऑफ आइस भी मेल्ट हो गया, लास्ट जस्ट मेल्ट हुआ, तभी भी अगर टेम्परेचर देखोगे तो कितना रहेगा? 0 डिग्री सेल्सियस। रिकॉर्ड योर ऑब्जर्वेशन फॉर द कन्वर्जन ऑफ सॉलिड आइस इंटू लिक्विड वाटर। अब तुम्हें रिकॉर्ड करना है टेम्परेचर, सॉरी ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड करना है। क्या ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड करना है? कि जब सॉलिड आइस लिक्विड वाटर में कन्वर्ट हो गया तो क्या हुआ। तो मैं तुम्हें ऑब्जर्वेशन यहां पे बताता हूं कि तुमने जब मेल्टिंग शुरू किया, ठीक है, तो टेम्परेचर बिलो 0 डिग्रीज था, लेकिन जैसे ही आइस मेल्ट होने लगा तो टेम्परेचर 0 डिग्री में कन्वर्ट हो गया। अब ये आइस पूरा का पूरा कन्वर्ट होके वाटर में कन्वर्ट हो गया, लास्ट पीस ऑफ आइस भी मेल्ट हो गया, लेकिन टेम्परेचर कितना नोट किया तुमने? 0 डिग्री सेल्सियस। तो आइस के स्टार्टिंग के पीस के मेल्टिंग से शुरू होके लास्ट पीस मेल्ट होने तक टेम्परेचर में कोई चेंज आया क्या? नहीं आया। सपोज ये पूरे आइस को मेल्ट करने के लिए लगा 10 मिनट्स, फॉर एग्जाम्पल। ओके, एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूं, फॉर एग्जाम्पल बता रहा हूं। सपोज 10 मिनट्स तक हमने हीट किया उसको और टेम्परेचर 0 डिग्री से 0 डिग्री ही रहा, टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन एक फिजिकल चेंज हमने देखा। क्या फिजिकल चेंज? द स्टेट ऑफ आइस चेंज इनटू द लिक्विड स्टेट, सॉलिड स्टेट चेंज इनटू लिक्विड स्टेट, आइस गॉट कन्वर्टेड इनटू वाटर। तो पहले क्या था? आइस एट 0 डिग्री सेल्सियस, और वो किस में कन्वर्ट हो गया? वाटर एट 0 डिग्री सेल्सियस में। और ये क्या था? मेल्टिंग। दिस इज मेल्टिंग, दिस इज मेल्टिंग। अब मेल्टिंग को डिफाइन कर सकते हैं? मेल्टिंग का डेफिनेशन क्या हो गया? मेल्टिंग का डेफिनेशन है कि इट इज अ प्रोसेस, इट इज अ प्रोसेस इन विच अ सॉलिड चेंजेस और कन्वर्ट्स इनटू अ लिक्विड एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर। इट इज अ प्रोसेस इन विच अ सॉलिड चेंजेस इन टू लिक्विड एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, मतलब ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें सॉलिड चेंज होके लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, बट टेम्परेचर चेंज नहीं होता है, टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रहता है। समझ में आया? मेल्टिंग हमने समझा पूरा,
मेल्टिंग में क्या होता है ये हमने समझा पूरा। क्या होता है मेल्टिंग में? मेल्टिंग में सॉलिड कन्वर्ट होता है लिक्विड में बाय गिविंग हीट, बाय एब्जॉर्बिंग हीट। ये तो लिखा ही नहीं हमने। इट इज अ प्रोसेस इन विच सॉलिड चेंजेस इन टू लिक्विड बाय एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट। इट इज अ प्रोसेस इन विच अ सॉलिड चेंजेस इन टू लिक्विड बाय एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर। तो जब कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पे सॉलिड लिक्विड पे चेंज होता है बाय एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट, उसी को मेल्टिंग बोलते हैं। मेल्टिंग की डेफिनेशन रेडी हो गई, राइट? अब आगे देखते हैं क्या बोला है उसने। नाउ प्लेस अ ग्लास रॉड इन द बीकर एंड स्लोली हीट द बीकर विद कॉन्स्टेंट स्टरिंग। अब क्या करना है पता है? अब इस बीकर को कॉन्स्टेंटली एक ग्लास स्टरर से मिक्स करते रहना है और इसको फर्दर हीट करना है। मतलब पूरा आइस वाटर में कन्वर्ट होने के बाद हीटिंग स्टॉप नहीं करना है, हीटिंग कंटिन्यू रखना है। तो अब मेरे पास क्या था? 0 डिग्री पे मेरे पास वाटर था। 0 डिग्री पे क्या था? वाटर था। अब ये वाटर को हीट करूंगा, क्या होगा? धीरे धीरे वाटर बॉइल होने लगेगा। कब तक बॉइल होगा? अब धीरे धीरे जो तुम्हारा थर्मोमीटर है उस पे 0 डिग्री से ये मर्क्यूरी राइज होगा। क्यों? क्योंकि मैं हीट कर रहा हूं ना, तो वाटर गर्म हो रहा है। वाटर गर्म हो रहा है तो मर्क्यूरी हीट एब्जॉर्ब करेगा वाटर से और वो राइज होगा। वो कब तक राइज होगा? जब तक वाटर 100 डिग्री सेल्सियस पे नहीं पहुंच जाता। सो द वाटर विल इट्स द टेम्परेचर ऑफ वाटर विल चेंज फ्रॉम 0 डिग्री सेल्सियस टू 100 डिग्री सेल्सियस। वाटर विल रिमेन वाटर बट इट विल एब्जॉर्ब हीट एंड इट्स टेम्परेचर विल राइज। ठीक है, तो ये हमारा नेक्स्ट ऑब्जर्वेशन है। नोट द टेम्परेचर व्हेन वाटर स्टार्ट चेंजिंग इनटू वाटर वेपर। तो अब 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा कि वाटर वाटर वेपर में कन्वर्ट होना शुरू होगा। और जब वो वाटर वेपर बनाने लगेगा, बॉइल होने लगेगा, तुम्हें दिखेगा बॉइल होता है तो कैसा होता है? बबल्स निकलते हैं, वाटर के पास एनर्जी आ जाती है। तो उसका टेम्परेचर नोट करो कितना हो जाएगा तब वो 100 डिग्री सेल्सियस। Keep a close look at the thermometer and note the temperature when most of the water has vaporized. अब तुम्हें थर्मोमीटर को नोट करते रहना है कि ये बॉइलिंग के टाइम पे हो क्या रहा है थर्मोमीटर के साथ। तो तुम नोट करोगे कि जब तक पूरा वाटर बॉइल नहीं हो जाता, टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस का 100 डिग्री सेल्सियस ही रहता है, टेम्परेचर चेंज नहीं होता। तो अब क्या हो रहा है? अब वाटर बॉइल हो रहा है एंड 100 डिग्री सेल्सियस पे जो वाटर है इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू 100 डिग्री सेल्सियस एट ऑफ स्टीम। द वाटर गेट्स कन्वर्टेड फ्रॉम 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर लिक्विड इनटू 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ स्टीम एंड दिस प्रोसेस इज नोन एज बॉइलिंग और वेपराइजेशन। तो हमारे पास और एक डेफिनेशन क्रिएट हो चुकी है वेपराइजेशन की। वेपराइजेशन, वेपराइजेशन या फिर बॉइलिंग। क्या होता है वेपराइजेशन या बॉइलिंग? इट इज अ प्रोसेस, इट इज, मैं डेफिनेशन बना रहा हूं, ठीक है? देखो कैसे टेक्निकल टर्म्स के साथ डेफिनेशन लिखते हैं, एक भी चीज मिस नहीं करनी है। देखो कैसे बनाते हैं। इट इज अ प्रोसेस in which a liquid changes into a gas, a liquid changes into a gas at a constant temperature, by absorption of heat। एक प्रोसेस है जिसमें लिक्विड गैस में चेंज होता है कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पे। देखा हमने यहां पे पहले टेम्परेचर कितना था जब वाटर बॉइल होना शुरू किया, 100 डिग्री सेल्सियस, और जब बहुत सारा वाटर बॉइल हो गया तभी भी टेम्परेचर कितना था, 100 डिग्री सेल्सियस। जब बहुत सारी स्टीम बन गई तभी भी टेम्परेचर कितना था, 100 डिग्री सेल्सियस। सो इट इज अ प्रोसेस इन विच अ लिक्विड चेंजेस इनटू अ गैस एट अ कांस्टेंट टेम्परेचर बाय एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट। एक मिनट, यहां पे
हाँ यहाँ पे भी सही है, इट इज अ प्रोसेस इन विच सॉलिड चेंजेस इन टू अ लिक्विड बाय एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट एट अ कॉन्स्टेंट। बिल्कुल सही, दोनों डेफिनेशन हमारी परफेक्ट थी। ठीक है, तो ये हमारा रिकॉर्ड ऑब्जर्वेशन था। अच्छा नेक्स्ट क्या है, रिकॉर्ड योर ऑब्जर्वेशन फॉर कन्वर्शन ऑफ वाटर इन द लिक्विड स्टेट इन टू वेपर स्टेट। बिल्कुल हमने समझ लिया ये क्या हो रहा है। वी ऑब्जर्व दैट एज द टेम्परेचर इंक्रीजेस आइस स्टार्ट चेंजिंग इन टू वाटर, दिस चेंज इज कॉल्ड मेल्टिंग। बिल्कुल सही है, द टेम्परेचर रिमेन्स सेम टिल ऑल द आइस चेंजेस इन टू वाटर। समझ में आया तुमको, पूरा का पूरा आइस जब तक वाटर नहीं बन जाता तब तक टेम्परेचर चेंज नहीं होता। द थर्मोमीटर शोज 0 डिग्री सेल्सियस अंटिल ऑल द आइस हैज मेल्टेड, ऑन फर्दर हीटिंग द टेम्परेचर स्टार्ट राइजिंग। पूरा आइस मेल्ट होने के बाद भी अगर हीटिंग कंटिन्यू का किया तो टेम्परेचर राइज होगा एट 373 केल्विन। तुम सोचोगे ये कहां से आया, और 100 डिग्री सेल्सियस। तो केल्विन के बारे में अभी मैं तुम्हें बताऊंगा, केल्विन एक एसआई यूनिट है, एसआई यूनिट पढ़ा है ना हमने फिजिक्स में, स्टैंडर्ड इंटरनेशनल यूनिट। तो ये टेम्परेचर का स्टैंडर्ड इंटरनेशनल यूनिट है केल्विन। इसके इसका और क्या रिलेशन है डिग्री सेल्सियस को मैं तुम्हें बताऊंगा। तो 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर बॉइल होना शुरू करता है, एज द वाटर कंटिन्यूज टू बॉइल द टेम्परेचर रिमेन्स ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट डज नॉट राइज टिल ऑल द वाटर हैज बॉइल्ड इन टू स्टीम। ये हमारी एक्टिविटी थी जो बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी थी, और हमारे ऑब्जर्वेशन जिसके ऊपर से हमने दो डेफिनेशन क्रिएट की, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग, मेल्टिंग एंड वेपराइजेशन की। ठीक है, तो क्या होता क्या है, काइनेटिक थियरी ऑफ मैटर से समझेंगे कि मेल्टिंग में होता क्या है। देखो सॉलिड में पार्टिकल्स टाइटली पैक्ड होते हैं, ठीक है, जब हम लोग सॉलिड को हीट करते हैं तो पार्टिकल्स एनर्जी गेन करते हैं, पार्टिकल्स एनर्जेटिक बन जाते हैं और उनकी काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल्स की इंक्रीज होती है। अब तुम पूछोगे सर काइनेटिक एनर्जी क्या है, तो काइनेटिक एनर्जी एक स्पेशल टाइप की एनर्जी होती है पार्टिकल्स के पास, जब पार्टिकल्स मूवमेंट करते हैं तब ये एनर्जी बिल्ड होती है। सो द एनर्जी ऑफ मूविंग पार्टिकल्स इज नोन एज काइनेटिक एनर्जी विच गोज ऑन इंक्रीजिंग बिकॉज ऑफ सप्लाई ऑफ हीट। अच्छा ड्यू टू इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, पार्टिकल स्टार्ट वाइब्रेटिंग विद ग्रेटर स्पीड अबाउट देयर मेन पोजिशन। तो आइस के पार्टिकल अब और ज्यादा विगरसली वाइब्रेट करने लगेंगे अबाउट देयर मेन पोजिशन, और इतना ज्यादा वाइब्रेट करेंगे कि उनको जो हीट सप्लाई कर रहे हैं हम लोग वो उनको हेल्प करेगी कि इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को वो ब्रेक कर दें। सो दे ब्रेक अवे द इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन देम एंड एज अ रिजल्ट पार्टिकल्स लीव देयर फिक्स पोजिशन, पार्टिकल्स बिकम फ्री एंड दे स्टार्ट मूविंग फ्रीली। फाइनली अ स्टेज इज रीच व्हेन सॉलिड मेल्ट्स एंड गेट्स कन्वर्टेड इनटू लिक्विड। ये पूरी मेल्टिंग की जो प्रोसेस है उसको हमने काइनेटिक थियरी ऑफ मैटर के हिसाब से पढ़ा। काइनेटिक थियरी मैंने यहाँ पे बताई थी तुम्हें कि मैटर छोटे छोटे पार्टिकल से बना है, उसके बीच में इंटरमोलिकुलर स्पेसेस होती है पार्टिकल्स के बीच में, और पार्टिकल्स एक दूसरे को इंटरमोलिकुलर फोर्सेस से अट्रैक्ट करते हैं और वो इंटरमोलिकुलर मूवमेंट भी करते हैं पार्टिकल्स। अब यही सारी चीजें हमने मेल्टिंग में अप्लाई की, कैसे अप्लाई की और एक बार बता रहा हूं, इसको लर्न कर लेना, ये एक तुम्हारा आंसर हो सकता है। सो सॉलिड्स में पार्टिकल टाइटली पैक्ड होते हैं, जब हम सॉलिड्स को हीट करते हैं दे द पार्टिकल्स बिकम मोर एनर्जेटिक, दे एब्जॉर्ब एनर्जी, देयर काइनेटिक एनर्जी इंक्रीजेस, ड्यू टू इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल स्टार्ट्स वाइब्रेटिंग मोर विगरसली अबाउट देयर मेन पोजिशन एंड हेंस द पार्टिकल्स आर दे ओवरकम द फोर्स इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन ईच अदर एंड दे बिकम फ्री, लीव देयर फिक्स पोजिशन एंड स्टार्ट मूविंग फ्रीली एंड फाइनली सॉलिड मेल्ट and gets converted into liquid. This is how melting happens at molecular level. ये हमें दिखता नहीं है लेकिन ये हम एग्जैक्टली बता सकते हैं बिकॉज वी नो हाउ पार्टिकल्स बिहेव। इनडिरेक्ट ऑब्जर्वेशन है जो और एब्सोल्यूटली परफेक्ट है, लॉजिकल है। ठीक है, समझ में आया तुम्हें। अच्छा द टेम्परेचर, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन है मेल्टिंग पॉइंट। द टेम्परेचर एट विच अ सॉलिड मेल्ट्स टू बिकम लिक्विड, आई होप तुम लोग नोट्स ले रहे हो ये सारी चीजों की। द टेम्परेचर एट विच सॉलिड मेल्ट्स टू बिकम लिक्विड एट एटमोस्फेरिक प्रेशर इज कॉल्ड मेल्टिंग पॉइंट। याद रखो इसमें क्या क्या की वर्ड यूज किए हैं,
टेम्परेचर एट विच सॉलिड मेल्ट्स, टेम्परेचर जिस टेम्परेचर पे सॉलिड मेल्ट होता है, टू बिकम अ लिक्विड, जिसमें वो लिक्विड बन जाता है, एट एटमोस्फेरिक प्रेशर, एटमोस्फेरिक प्रेशर पे जिस टेम्परेचर पे सॉलिड लिक्विड बन जाता है, उस टेम्परेचर को मेल्टिंग पॉइंट बोलते हैं. Therefore, melting point of liquid is an indication of strength of the intermolecular force of attraction. Melting point of ice is 0 degree Celsius. It may be also expressed as 273.16 Kelvin or simply 273 Kelvin. The process of melting is also called fusion. Melting ka dusra naam hai fusion. Aur ek cheez wo log ne important batai hai, ek unit ki. Kaun se unit ki? Temperature ke unit ki. हमने कौन से यूनिट पढ़ा है अभी तक, हम किससे फेमिलियर है? डिग्री सेल्सियस से. और एक कौन सा यूनिट बताया उन्होंने? केल्विन. तो एक इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप नोट कर लो कि 0 डिग्री सेल्सियस इज इक्वल टू 273 केल्विन. 0 डिग्री सेल्सियस इज इक्वल टू 273 केल्विन. ठीक है, अगर 0 डिग्री सेल्सियस 273 केल्विन होता है तो कैन यू टेल मी 100 डिग्री सेल्सियस कितना केल्विन होगा? 373 केल्विन. 373 केल्विन. तो रिमेंबर, 0 डिग्री सेल्सियस या 273 केल्विन क्या है? मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस. 100 डिग्री सेल्सियस या 373 केल्विन क्या है? बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वॉटर. रिमेंबर दिस और नोट दिस एंड फॉर एवर कीप इट इन योर ब्रेन. अच्छा, मैं और एक इंफॉर्मेशन यहां पर दे देता हूं. इफ यू वॉन्ट टू कन्वर्ट फ्रॉम डिग्री सेल्सियस टू केल्विन, डिग्री सेल्सियस से अगर केल्विन में कन्वर्ट करना है, कन्वर्जन, कन्वर्जन याद रखना, तो क्या करोगे? एड 273, जैसे हमने यहां किया. मुझे 100 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बनाना था, सिंपली 100 में 273 ऐड कर दिया, केल्विन में बन गया. अगर मुझे केल्विन से डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना है तो क्या करना है? सब्ट्रैक्ट 273. ठीक है. अच्छा, और एक चीज याद रखना, ईच डिग्री राइज इन टेम्परेचर, राइज या चेंज भी बोल सकते हैं, राइज से ज्यादा टेक्निकली साउंड वर्ड होगा चेंज. ईच डिग्री चेंज इन टेम्परेचर इज इक्वल टू, ईच डिग्री चेंज इन टेम्परेचर इज इक्वल टू ईच डिग्री, ए यार इसको प्रॉपर लिखने दो मेरे को. देखो प्रॉपर क्या होगा पता है? ईच नहीं, वन डिग्री. ठीक है, वन वन वर्ड प्रॉपर है. वन डिग्री चेंज इन टेम्परेचर इन सेल्सियस, सेल्सियस स्केल इज इक्वल टू वन डिग्री चेंज इन टेम्परेचर इन केल्विन, केल्विन स्केल. मतलब जितना डिग्री टेम्परेचर चेंज होता है सेल्सियस में, उतना ही डिग्री केल्विन में भी होता है. क्योंकि एक चीज नोट करो, 0 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस अगर थर्मोमीटर में है तो उसके कितने डिविजन्स होते हैं उनके बीच में पता है? 100 डिविजन्स, 100 मार्क होता है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसे करके. और अगर मेरे पास 273 केल्विन है अप टू 373 केल्विन, इनके बीच में भी कितने डिविजन्स होते हैं? 100 डिविजन. सो ईच डिग्री चेंज इन टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस स्केल इज इक्वल टू ईच सेम डिग्री ऑफ चेंज टेम्परेचर चेंज इन डिग्री केल्विन स्केल. ठीक है, तो ये केल्विन और सेल्सियस का पूरा मैंने तुम्हें रिलेशनशिप बताया, प्लस हमने मेल्टिंग के बारे में डिटेल में पढ़ा. मेल्टिंग का दूसरा नाम भी पढ़ा हमने, क्या है? फ्यूजन. ये सब याद रखना. अरे बाप रे, देखो यही आ गया, स्केल्स ऑफ टेम्परेचर. तो तीन स्केल बताए जैसे मैंने भी तुम्हें बताया है, सेल्सियस स्केल, केल्विन स्केल, फारेनहाइट स्केल. डिग्री सेल्सियस, केल्विन, फारेनहाइट. ठीक है,
अच्छा केल्विन स्केल में हम लोग डिग्री की साइन नहीं लिखते, विदाउट डिग्री साइन लिखते हैं हम लोग केल्विन में, जैसे करके ऐसे ऐसे 0 केल्विन, 273 केल्विन, 300 केल्विन, डिग्री सेल्सियस ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर 273 केल्विन, या मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस इज 273 केल्विन, एंड बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज 373 केल्विन, जो हमने पहले ही पढ़ा था। ये देखो कन्वर्जन ऑफ स्केल दिखाया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लो। ये देखो डिग्री सेल्सियस से केल्विन में कन्वर्ट करना है, क्या किया 273 ऐड कर दिया, और डिग्री सेल्सियस से अच्छा फिर से कन्वर्ट किया ये बॉइलिंग पॉइंट को 273 ऐड करके, अच्छा केल्विन से डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना है 273 माइनस कर दो, सो केल्विन इज डिग्री सेल्सियस प्लस 273, टेम्परेचर इन केल्विन इज टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस प्लस 273, टेम्परेचर इन सेल्सियस इज टेम्परेचर इन केल्विन माइनस 273। तो मेरा वाला ज्यादा इजी लगा मुझे, डिग्री सेल्सियस टू केल्विन में करना है एड 273, केल्विन टू डिग्री सेल्सियस करना है सब्ट्रैक्ट 273, दोनों सेम चीज है। अच्छा फ़ारेनहाइट स्केल भी है, इसको भी नोट कर लेना। वैसे फ़ारेनहाइट स्केल के बारे में तुम्हें कुछ इतना पूछेंगे नहीं, बट फिर भी जनरल नॉलेज के लिए, फ़ारेनहाइट स्केल इज 9/5 ऑफ डिग्री सेल्सियस स्केल प्लस 32 डिग्री सेल्सियस, 9/5 डिग्री सेल्सियस प्लस 32। ये देखो फ़ारेनहाइट स्केल में देखो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर कितना है 32 डिग्री फ़ारेनहाइट, और बॉइलिंग पॉइंट 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। ये तीनों को कंपेयर किया है, फ़ारेनहाइट को, सेल्सियस को और केल्विन को, और ये कौन सा पॉइंट है, फ्रीजिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में कंपैरिजन किया। यहाँ पे बोला है देखो, नोट यू मे बी नोइंग दैट ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर इज जनरली एक्सप्रेस्ड एज 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। मैंने क्या बताया था, मैंने क्या बताया था, कहाँ बताया था यार, मैंने यहाँ पे बताया था। नहीं 98.5 बताया था मैंने, यस सी दिस, और उन्होंने क्या बताया 98.6, यस मतलब ज्यादा फर्क नहीं है। इट्स वैल्यू इन सेल्सियस इज 37 डिग्री सेल्सियस, मैंने क्या बताया था, मैंने बताया था 38.5, सो 37 है, आई एम सॉरी आई वाज रॉन्ग, ये है 37 नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर। अगर तुम्हें अभी बुखार नहीं है, बॉडी टेम्परेचर मेजर करो, 37 डिग्री आएगा, या 98.5 आएगा, 98.6 आएगा, आई एम सॉरी। एंड केल्विन स्केल में हमारा बॉडी टेम्परेचर होगा 310 केल्विन। चलो कन्वर्ट द फॉलोइंग टेम्परेचर इनटू सेल्सियस स्केल। सेल्सियस स्केल में करने के लिए क्या करना है, तुम लोग करोगे अभी, ये 273 माइनस करना है, सो 300, 300 माइनस 273, प्लीज डू इट, प्लीज ट्राई नाउ, वीडियो पॉज करके ट्राई करो, 300 माइनस 273 कितना होगा 27 डिग्री सेल्सियस, 353 माइनस 273 कितना होगा, वीडियो पॉज करके प्लीज ट्राई करो, फिर मेरे आंसर के साथ मैच करो। सो 353 माइनस 273 तो ये होगा 80 डिग्री सेल्सियस, 800 केल्विन माइनस 273, सो 800 माइनस 300 इज 500, 527 डिग्री सेल्सियस, देखते हैं करेक्ट है कि नहीं, 27 डिग्री सेल्सियस, 80 डिग्री सेल्सियस, 527 डिग्री सेल्सियस, बिल्कुल सही है। द रूम टेम्परेचर ऑन सेल्सियस स्केल इज 25 डिग्री सेल्सियस, कैलकुलेट इट्स वैल्यू इन केल्विन स्केल। तो तुम्हें 25 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करना है, और मैंने तुम्हें बताया जब डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना है 273 ऐड करना है, तो 25 प्लस 273 सो 298 केल्विन, 298 केल्विन, चलो चेक करते हैं, बिल्कुल सही है। लिक्विड ऑक्सीजन इज यूज्ड इन रॉकेट इंजन्स, बॉइल्स एट 92 केल्विन अंडर नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एक्सप्रेस दिस टेम्परेचर ऑन डिग्री सेल्सियस स्केल। 92 केल्विन को डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना है तुम्हें, तो केल्विन टू डिग्री सेल्सियस कैसे कन्वर्ट करते हैं, सब्ट्रैक्ट 273, तो 92 माइनस 273, तो चलो 273 में से पहले 92 माइनस करते हैं, यहाँ पे मिलेगा मुझे 1, और यहाँ पे मिलेगा ये हो जाएगा
17, ये हो जाएगा 1, 17 माइनस 9 इज 8 और यहाँ पे आएगा 1, सो माइनस 181 डिग्री सेल्सियस। तो रॉकेट इंजन में लिक्विड ऑक्सीजन माइनस 181 डिग्री सेल्सियस पे बॉइल हो जाता है। चेक करते हैं, बिल्कुल सही। द ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर इज जनरली एक्सप्रेस्ड इन फारेनहाइट, एक्सप्रेस इट्स वैल्यू इन डिग्री सेल्सियस एंड केल्विन। तो देखो डिग्री सेल्सियस में तो हमें पता है कितना है, 37 डिग्री सेल्सियस, इसको याद रखना, ठीक है। इसको केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, 37 प्लस 273, ठीक है, 7 प्लस 3 0 1, 3 प्लस 7 10 प्लस 1 11 एंड 1 310 केल्विन। हमारे बॉडी का टेम्परेचर 310 केल्विन है। पहले देखो ये लोग ने पूरा कन्वर्जन करके 37 लाया है, फिर 310। प्लीज नोट करो, इसको पॉज करके चाहिए तो देखो कैसे कन्वर्ट किया। देखो अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट पे आ चुके हैं चैप्टर के, बहुत ही अच्छे से इसको ये पार्ट को समझना, क्योंकि बहुत बच्चे ना ये समझ लेते हैं लेकिन आंसर लिखना नहीं आता उनको, बिकॉज टेक्निकल वर्ड्स की कमी है, उनके बेसिक जो होता है ना, बेसिक एजुकेशन जो होता है उन पर काम नहीं हुआ। बेसिक एजुकेशन पे काम नहीं होना मतलब, देखो मेरे को गलत मत लेना, लेकिन बहुत सारे लोग ना स्कूल जाते हैं फॉर्मेलिटी के लिए, उनको ये भी नहीं पता आंसर कैसे लिखते हैं, आंसर फॉर्म कैसे करते हैं, सेंटेंस फॉर्मेशन क्या होता है। अब सेंटेंस फॉर्मेशन तो मैं एक क्लास में नहीं सिखा सकता तुमको। तुम सोचोगे अरे मैंने बैनियन ट्री में एडमिशन ले लिया, मुझे अभी तक सेंटेंस फॉर्मेशन नहीं आता, अरे तो जय सर की गलती है, जय सर अच्छे टीचर नहीं। तो ठीक है तुम्हारा ओपिनियन है, मैं अच्छा टीचर नहीं भी हो सकता हूँ, तो मुझे लगता है कि रादर देन यू नो पॉइंटिंग फिंगर्स एट मी, तुम्हें अपनी अपब्रिंगिंग पे प्लस स्कूल के टीचर्स पे और पेरेंट्स पे, ये सब पे तुम्हें क्वेश्चन उठाने चाहिए। सिर्फ मैं अकेला रिस्पॉन्सिबल नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता, लॉजिकल है भाई, तुम मेरे को अभी तक 2 महीने से जान रहे हो, ठीक है। अब तुम घटिया सेंटेंस फॉर्मेशन करोगे तो इसमें फॉल्ट किसका है, फॉल्ट मैं मानता हूं कि पूरी सिस्टम का है, क्योंकि हम स्कूल फॉर्मेलिटी के लिए जाते हैं, फिर से मैं वही बात कर रहा हूं, ठीक है। अब मैं क्यों ये सब बात कर रहा हूं, बिकॉज अब जो टॉपिक आने वाला है ना उसमें सेंटेंस फॉर्मेशन मतलब अपनी बात रखना, अपनी बात समझाना, हाउ टू प्रूव योर पॉइंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, बिकॉज क्वेश्चन ही ऐसा है, टॉपिक ही ऐसा है। तो तुम कोई भी चीज को जब समझते हो ना, ट्राई टू यू नो ट्राई टू एक्सप्रेस इट मोर एंड मोर इन अ मोर यू कैन से साइंटिफिक वे, साइंटिफिक फॉर्म। इफ यू एक्सप्रेस अ थिंग इन अ साइंटिफिक फॉर्म देन वॉट हैपन्स इज यू गेट दैट कॉन्फिडेंस ऑफ यू नो हैविंग दैट टॉपिक अंडरस्टूड इन अ बेटर वे। If you explain something in a better way, that means you have understood it in a better way. तो ये express कैसे करें हम? इसके लिए ना तुम्हें वो जो bystander वाला जो attitude है ना वो छोड़ना पड़ेगा। Bystander मतलब school जाके बैठ जाओ और teacher जो बड़बड़ कर रहा है सुन लो और घर पे आ जाओ, ये bystander attitude है। Generally बहुत सारे students में होता है। But rather than try to get into the topic, formality मत करो। अभी भी मैं जो सिखा रहा हूँ ना, टॉपिक के अंदर घुसने की कोशिश करो, सवाल पूछो अपने आप से, अच्छा ये ऐसा है ओके, खुद को समझाने की कोशिश करो। तुम्हें क्या लगता है ये यूट्यूब वीडियो बनाते टाइम मैं किसको समझा रहा हूँ, मैं खुद को समझा रहा हूँ। अगर मुझे मेरी चीज खुद से अच्छे से समझ में आती है तो ही तुम्हें अच्छे से समझ में आएगी, अगर मैं कुछ भी अंट चंट बोल दूं तो इट डजंट मेक एनी सेंस। तुम्हें समझ में आ रहा है, एंड दैट्स व्हाट मोस्ट टीचर्स मार खाते हैं, इसलिए हमारी सिस्टम फेल होती है, इसलिए बच्चे सोचते हैं कि अरे अच्छा ऐसे ही पढ़ाई होती होगी, ऐसा नहीं होती है पढ़ाई। दिस इज नॉट हाउ यू स्टडी, दिस इज नॉट वॉट एकेडमिक इज। मोस्ट ऑफ द टीचर्स दे आर डूइंग फॉर्मेलिटी, दैट्स वाई मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन दे आर डूइंग फॉर्मेलिटी। क्यों तुम्हारे स्कूल का सिलेबस इतना फटाफट फटाफट खत्म होता है, क्योंकि वो लोग फॉर्मेलिटी में सिखाते हैं, उनको खुद को समझ में नहीं आ रहा वो क्या बड़बड़ कर रहे हैं। यहाँ पे मैं कन्वर्सेशन कर रहा हूँ, क्यों कन्वर्सेशन कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे और तुम्हारे बीच में जो डायलॉग्स हो रहे हैं, जो इंफॉर्मेशन चेंज एक्सचेंज हो रही है, इट हैज गॉट सम सब्सटेंस, सम मीनिंग टू इट,
ये ऐसे ही कोई फालतू की बकवास नहीं, ठीक है? सो वॉट एवर आई एम सेइंग, तुम्हें उसको खुद से एक्सप्रेस करना सीखना पड़ेगा, तभी तुम्हारे आंसर की क्वालिटी सुधरेगी। और इसके लिए मैं तुम्हें सिंपल सोल्यूशन देता हूं, स्टार्ट रीडिंग मोर बुक्स रादर देन वॉचिंग मोर मूवीज और मोर सोशल मीडिया। स्टार्ट रीडिंग मोर, जितना तुम रीड करोगे तुम्हारी वोकैबुलरी स्ट्रांग होगी, तुम्हारी चीजों की समझने की जो पावर है वो इंप्रूव होगी, और तब वही पावर तुम यहां पे यूटिलाइज कर सकते हो मेरी चीज समझने में। बात कोई भी बोली जाए तुम्हें, आज चाहे तुम्हें हिस्ट्री की बात बोली जाए या केमिस्ट्री की बात बोली जाए या मैथ्स की बात बोली जाए, बात तो बात है, इंफॉर्मेशन है, उसको समझना है और उसको एक्सप्रेस करना है, तो वो आएगा तुम्हारे में जब तुम चीजें, लिखी हुई चीजें, बताई हुई चीजें, इंफॉर्मेशन को समझोगे। न्यूज़पेपर पढ़ो, समझने की कोशिश करो क्या बोलना चाह रहे हैं न्यूज में। बुक्स पढ़ो, समझने की कोशिश करो ना क्या क्या यहां पे हो रहा है, समझने की कोशिश करो। जब तुम्हारी समझने की जो पावर है वो बढ़ेगी, तब तुम मेरे आंसर भी अच्छे से लिखोगे, कोई भी सब्जेक्ट के आंसर अच्छे से लिखोगे, और तुम्हारे मार्क्स तुम्हें मिलने शुरू होंगे। तब जब कोई टीचर तुम्हें उल्लू बनाएगा बकवास टीचिंग करके, तब तुम उसको पकड़ लोगे कि सर ये तो सही नहीं है, आपने शॉर्टकट लगा लिया क्योंकि मुझे नहीं समझ में आया। तब तुम सवाल उठा पाओगे कि नहीं मुझे फिर से आप समझाओ, मुझे नहीं समझ में आया। तब कोई भी टीचर, मैं तो तुम्हें खुला चैलेंज देता हूं, मेरा वीडियो देख के बता दो कोई ऐसी चीज जो तुम्हें ना समझ में आए, क्योंकि मैं हर चीज में डिटेल ढूंढता हूं और डिटेल बताने की कोशिश करता हूं, और एक अपने पर्सपेक्टिव रखता हूं, अलग अलग पर्सपेक्टिव तुम्हें बताने की कोशिश करता हूं। सो दैट्स हाउ एकेडमिक्स गो। चलो मेरा बोरिंग लेक्चर अब खत्म हो चुका है और हम अब आगे बढ़ने के लिए रेडी। सो वॉट डिड वी अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस एक्टिविटी विच वी डिड अर्लियर ओवर हियर? ये जो एक्टिविटी, अरे भाई एक्टिविटी पे आ जाओ। हाँ ये वाली जो एक्टिविटी थी, जिसमें ये वाली एक्टिविटी जिसमें हमने आइस को हीट किया, फिर वाटर बन गया 0 डिग्री पे, और फिर 0 डिग्री वाटर को हीट किया, फिर वो 100 डिग्री पे वाटर बन गया बॉइलिंग वाटर, फिर वो 100 डिग्री बॉइलिंग वाटर को कंटिन्यू किया तो वो 100 डिग्री पे स्टीम बन गया। इससे हमें क्या समझ में आता है, इसको हमें थोड़ा सा और डिटेल में समझना पड़ेगा। द टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम डज नॉट चेंज आफ्टर मेल्टिंग पॉइंट इज अचीव्ड टिल ऑल द आइस मेल्ट्स। रिमेंबर, जब तक पूरा आइस मेल्ट नहीं हो जाता तो टेम्परेचर चेंज नहीं होता। टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम डज नॉट चेंज, टेम्परेचर डज नॉट चेंज टिल आफ्टर मेल्टिंग पॉइंट, एट मेल्टिंग पॉइंट टिल ऑल द आइस मेल्ट्स, दो वी कंटिन्यू टू हीट द बीकर। बीकर को हम हीट कर रहे हैं तो ये टेम्परेचर क्यों नहीं चेंज होता, टेम्परेचर कॉन्स्टेंट क्यों रहता है? वाई द टेम्परेचर रिमेन्स कॉन्स्टेंट, वाई द टेम्परेचर रिमेन्स कॉन्स्टेंट इवन दो वी आर कंटिन्यूइंग हीटिंग, इवन दो वी आर सप्लाइंग हीट, वेयर डज द हीट गो? सबसे सॉलिड क्वेश्चन, सबसे खतरनाक क्वेश्चन, ये हीट जाती कहां है, ये टेम्परेचर पे दिखती क्यों नहीं है? तो उसका आंसर ले लो, टेक दिस आंसर इन योर फेस दैट द हीट सप्लाइड इज यूज्ड अप इन चेंजिंग द स्टेट बाय ब्रेकिंग द इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विच होल्ड्स देम इन द सॉलिड स्टेट। कुछ समझ में आया? नहीं समझो, मैं फिर से बताता हूं। जो हीट हमने सप्लाई की 0 डिग्री सेल्सियस आइस को कन्वर्ट करने के लिए 0 डिग्री सेल्सियस वाटर में, मतलब जो हीट हमने 0 डिग्री सेल्सियस आइस को सप्लाई किया टू कन्वर्ट इट इनटू 0 डिग्री सेल्सियस ऑफ वाटर, वो सारी की सारी हीट थर्मोमीटर पे नहीं दिखी। थर्मोमीटर पे तो 0 डिग्री दिखा रहा था, लेकिन वो गई कहां? इट वॉज यूटिलाइज्ड फॉर ब्रेकिंग द इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स, बिटवीन द मॉलिक्यूल्स ऑफ आइस, एंड टू कन्वर्ट देम फ्रॉम सॉलिड इनटू लिक्विड स्टेट। वो पूरी की पूरी जो हीट है वो यूटिलाइज हो गई इंटरमोलिकुलर फोर्सेस को ब्रेक करने के लिए। इसके लिए वो टेम्परेचर चेंज थर्मोमीटर पे नहीं दिखता, क्योंकि वो हीट मॉलिक्यूल यूज कर रहे हैं अपना टेम्परेचर बढ़ाने के लिए नहीं, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को ब्रेक करके
सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए। इसके लिए टेम्परेचर चेंज नहीं होता जब आइस मेल्ट होता है, और ऐसी हीट जो टेम्परेचर चेंज नहीं करती, जो थर्मोमीटर पे नहीं दिखती, वैसी हीट को क्या बोलते हैं? लेटेंट हीट। लेटेंट, याद रखना नाम, ये लेटेंट वर्ड का मतलब क्या है? लेटेंट, लेटेंट वर्ड का मतलब होता है हिडन। क्या होता है? हिडन। लेटेंट मतलब हिडन हीट, तो ये हिडन है हीट, क्योंकि ये एनर्जी हिडन है, ये थर्मोमीटर पे नहीं दिखती। ये कहां पे जाती है? ये सीधा मॉलिक्यूल के इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को टारगेट करती है, उसको ब्रेक करती है और सॉलिड को लिक्विड में चेंज करती है। तो हमारे पास एक अभी बहुत जबरदस्त डेफिनेशन आ चुकी है, याद रखो ये डेफिनेशन को, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की डेफिनेशन, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन या मेल्टिंग। द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिक्वायर्ड, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या है? अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिक्वायर्ड टू चेंज 1 kg ऑफ सॉलिड, टू चेंज 1 kg ऑफ सॉलिड इंटू अ लिक्विड, इंटू 1 kg ऑफ लिक्विड एट एटमोस्फेरिक प्रेशर विदाउट एनी चेंज इन टेम्परेचर एट इट्स मेल्टिंग पॉइंट। तो जितनी एनर्जी 1 kg ऑफ अ सब्सटेंस को लगती है टू चेंज इट इट सेल्फ इंटू 1 kg ऑफ सॉलिड इंटू 1 kg ऑफ आइस, आई एम सॉरी लिक्विड एट एटमोस्फेरिक टेम्परेचर विदाउट एनी चेंज इन टेम्परेचर, एटमोस्फेरिक प्रेशर विदाउट एनी चेंज इन टेम्परेचर एट इट्स मेल्टिंग पॉइंट, वही उसकी लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होती है। अगेन लेट मी टेल यू व्हाट इज लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। द अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड बाय 1 kg ऑफ अ सॉलिड टू चेंज इट सेल्फ इंटू 1 kg ऑफ लिक्विड एट एटमोस्फेरिक प्रेशर विदाउट एनी चेंज इन टेम्परेचर इज द लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन ऑफ दैट पर्टिकुलर सॉलिड। ठीक है, तो हर एक सॉलिड को अलग अलग हीट लगती है, हर एक सॉलिड के 1 kg अमाउंट को अलग अलग हीट लगती है टू चेंज इट सेल्फ इंटू 1 kg ऑफ लिक्विड एट मेल्टिंग पॉइंट। चलो आइस की बात करते हैं, आइस आइस की यहां पे बताई नहीं है बात, अभी आगे शायद बताएंगे हम लोग, हम लोगों को, तब तक हम लोग लिक्विड टू गैस की बात करते हैं। तो लिक्विड टू गैस में क्या होता है? जब लिक्विड टू गैस कन्वर्जन होता है तो लिक्विड में पार्टिकल्स थोड़े नजदीक होते हैं, बट जब हम हीट सप्लाई करते हैं तो क्या होता है? द पार्टिकल्स ऑफ वाटर या फिर लिक्विड दे स्टार्ट वाइब्रेटिंग इवन फास्टर। पहले तो वो मूव कर रहे थे लेकिन अब उनका मूवमेंट और फास्ट हो जाता है। सम ऑफ द पार्टिकल बिकम सो एनर्जेटिक दैट दे कैन ओवरकम द अट्रैक्टिव फोर्स ऑफ फोर्सेस ऑफ द पार्टिकल्स अराउंड देम। मतलब पार्टिकल्स कि काइनेटिक एनर्जी बढ़ने लगती है हीट सप्लाई करने से, और वो इतना फास्ट मूव करते हैं कि वो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन देम एंड द अदर लिक्विड पार्टिकल्स को ओवरकम कर लेते हैं। व्हेन दे ओवरकम दिस इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दे बिकम फ्री, फ्री टू मूव एंड दे एस्केप इन द फॉर्म ऑफ गैस फ्रॉम लिक्विड। फिर वो गैस बन के लिक्विड के सर्फेस को एस्केप करते हैं। तुम लिक्विड को बॉयल होते हुए देखो, तुम्हें उसकी सर्फेस पे क्या दिखता है? वो वेपर निकलते हुए दिखता है ना, वो यही है, इसकी वजह से। व्हेन दिस हैपेंस द लिक्विड इवेपोरेट्स, जब ये होता है तो लिक्विड इवेपोरेट हो जाता है, दैट इज इट स्टार्ट्स चेंजिंग इनटू गैस, लिक्विड गैस में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। तो अब समझ में आया लिक्विड गैस कैसे कन्वर्ट होता है? लिक्विड टू गैस, लिक्विड टू गैस कन्वर्जन के लिए क्या जरूरी है? लिक्विड टू गैस कन्वर्जन के लिए हीट जरूरी है। तो जब हम हीट सप्लाई करते हैं तो क्या होता है? द पार्टिकल्स ऑफ लिक्विड दे स्टार्ट वाइब्रेटिंग विद ग्रेटर एनर्जी। दीज पार्टिकल्स दे बिकम सो एनर्जेटिक दैट दे कैन ओवरकम द अट्रैक्टिव फोर्सेस ऑफ द पार्टिकल्स अराउंड देम। देयरफॉर दे बिकम फ्री टू मूव एंड एस्केप फ्रॉम लिक्विड। सो जब ये होता है तो लिक्विड इवेपोरेट हो जाता है, दैट इज इट स्टार्ट्स चेंजिंग इनटू गैस। Now, I think the concept of the change of liquid to gas is absolutely clear in your mind. तो एक definition आ चुकी है boiling point की। क्या है definition? The temperature at which liquid changes into gas or vapor at atmospheric pressure is called its boiling point. उस temperature को boiling point बोलते हैं जिस temperature पे liquid gas में convert होता है, but constant temperature होता है ये, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे ही ये एग्जिस्ट करता है।
अब बॉइलिंग के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। बॉइलिंग इज अ बल्क फिनोमेना। पहला ही स्टेटमेंट देखो, बॉइलिंग क्या है? बल्क फिनोमेना। बल्क मतलब क्या? बल्क मतलब इन अ ग्रेट, लार्जर, ह्यूज क्वांटिटी। बल्क मतलब ह्यूज क्वांटिटी। तो बॉइलिंग बल्क क्वांटिटी, बल्क फिनोमेना क्यों बोला है बॉइलिंग को? क्योंकि बॉइलिंग कब होता है पता है? जब पूरा वाटर बॉइल होता है, उसी को बॉइलिंग बोलते हैं। जब सपोज एक इवेपरेशन, अब जब हम पढ़ेंगे तब हम समझेंगे कि एक मैंने कंटेनर रखा है और वो कंटेनर में लिक्विड है और वो कंटेनर को मैं धूप में रखता हूँ लिक्विड वाले, तो क्या होगा पता है? आफ्टर सम आवर्स आई विल सी के वो लिक्विड का जो लेवल है वो नीचे आ गया। तो ये ऊपर वाला लिक्विड कहाँ गया? वो स्टीम बन गया, वो स्टीम बन गया, वेपर बन गया, गैस बन गया। तो ये तो बॉइलिंग हुआ भी नहीं, वैसे ही गैस बन गया। हाँ, क्योंकि ये बल्क फिनोमेना नहीं थी, ये इवेपरेशन की फिनोमेना थी, ये बॉइलिंग नहीं था। क्यों बॉइलिंग नहीं था? क्योंकि इवेपरेशन और बॉइलिंग ये दोनों एक ही चीज करते हैं, ये लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करते हैं। लेकिन बॉइलिंग में पूरा लिक्विड एक साथ बॉइल होता है, इवेपरेशन में सिर्फ ऊपर वाला जो लेयर है ना लिक्विड का, वो ही इवेपरेट होता है। तो बॉइलिंग इसलिए बल्क फिनोमेना है और इवेपरेशन सरफेस फिनोमेना है। ठीक है, मैं यहां पे लिखता हूं तुम्हारे रेफरेंस के लिए, बॉइलिंग क्या है? बल्क फिनोमेना, फिनोमेना एंड इवेपरेशन, इवेपोरेशन क्या है? इवेपरेशन, इट इज अ बॉइलिंग, बल्क फिनोमेना है, इवेपरेशन इज अ सरफेस, सरफेस फिनोमेना। बॉइलिंग इज अ बल्क फिनोमेना एंड इवेपरेशन इज अ सरफेस फिनोमेना। ठीक है, इन दिस प्रोसेस द पार्टिकल्स फ्रॉम द बल्क ऑफ द लिक्विड गेट इनफ एनर्जी टू चेंज इन टू वेपर स्टेट। फॉर वॉटर द बॉइलिंग पॉइंट इज 100 डिग्री सेल्सियस और 373 केल्विन। द पार्टिकल्स इन स्टीम, दैट इज वॉटर वेपर एट 373 केल्विन, हैव मोर एनर्जी देन वॉटर एट द सेम टेम्परेचर। राइट, तो जब वॉटर बॉइल होता है, वेपर स्टेट में कन्वर्ट होता है, तो उसके पास, उसके पार्टिकल्स के पास बहुत सारी एनर्जी होती है। और स्टीम के पास ये एनर्जी आती कहां से? स्टीम के पास ये एनर्जी आती है हीट एब्जॉर्ब करके। राइट, जब वो हीट एब्जॉर्ब करके वाटर से स्टीम बनता है, तब उसके पास वो एनर्जी भी होती है। यहां पे लिखा है, बहुत ही क्लियरली लिखा है, दिस इज बिकॉज द पार्टिकल्स इन स्टीम हैव एब्जॉर्ब्ड एक्स्ट्रा एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन क्या है? द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी दैट इज रिक्वायर्ड टू चेंज 1 kg ऑफ वाटर इंटू 1 kg ऑफ वेपर एट एटमोस्फेरिक प्रेशर विदाउट एनी चेंज इन टेम्परेचर एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट। मतलब मेरे पास अगर 1 kg वाटर है एट 100 डिग्री सेल्सियस और वो कन्वर्ट हो जाता है 1 kg स्टीम में एट 100 डिग्री सेल्सियस, तो स्टीम के पास ज्यादा एनर्जी होगी, क्योंकि स्टीम के पास जो एनर्जी होगी इसको हम बोलते हैं लेटेंट हीट। क्या बोलते हैं? लेटेंट हीट, मतलब हिडन हीट, छुपा हुआ हीट। वो छुपा हुआ हीट कहां से आया? तो जब हमने वाटर को बॉइल किया, तो वो बॉइल होते होते उसका टेम्परेचर तो 100 डिग्री सेल्सियस ही दिखा रहा था, जबकि पूरा वाटर स्टीम में कन्वर्ट हो गया, बट वो जो हीट एब्जॉर्ब कर रहा था उसके इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को वाटर के ब्रेक कर रहा था और वो स्टीम के पार्टिकल्स में जाके वो हीट स्टोर हो गया। इसलिए स्टीम के पास ज्यादा हीट है, जिसको हम लोग लेटेंट हीट बोलते हैं। सो ये हो गया तुम्हारा दोनों फर्क, दैट इज लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन एंड लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन जो हमने बताया यहाँ पे, दैट इज अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिक्वायर्ड टू चेंज फ्रॉम 1 kg ऑफ सॉलिड इन टू 1 kg ऑफ लिक्विड, एंड लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन दैट इज अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिक्वायर्ड टू चेंज 1 kg ऑफ वाटर इन टू 1 kg ऑफ वेपर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस और वेपर में फर्क क्या है? बार बार हम लोग ये वर्ड पढ़ते हैं, दोनों को एक ही मानते हैं, लेकिन उनमें फर्क है। गैस और वेपर में क्या फर्क है, इसको नोट कर लेना। द टर्म्स गैस और वेपर आर द सेम,
word vapor is used to describe those gases which usually exist at as liquid at room temperature. मतलब जो सब्सटेंस रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होता है और वो जब गैस बनता है तो वो लिक्विड जब गैस में कन्वर्ट होता है उसको हम वेपर बोलते हैं. जैसे वाटर का वेपर होता है, वाटर का गैस नहीं होता. वाटर लिक्विड पे, वाटर रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होता है. जब वाटर बॉयल होके गैशियस स्टेट में कन्वर्ट होता है तो हम लोग वाटर गैस नहीं बोलते, वाटर वेपर बोलते हैं. ऑन द अदर हैंड ऑक्सीजन और नाइट्रोजन रूम टेम्परेचर पे गैस ही होता है, इसलिए हम उसको वेपर नहीं बोलते हैं, उसको गैस ही बोलते हैं. इट इज इंटरेस्टिंग टू नोट दैट लाइक मेल्टिंग द टेम्परेचर ऑफ वाटर और एनी अदर लिक्विड रिमेन्स कॉन्स्टेंट वंस द लिक्विड स्टार्ट्स बॉइलिंग इवन दो इट इज स्टिल बींग हीटेड. दिस इज बिकॉज हीट सप्लाइड इज यूज टू चेंज द स्टेट ऑफ लिक्विड वाटर टू वाटर वेपर बाय ब्रेकिंग द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. एज अ रिजल्ट देर इज नो चेंज इन टेम्परेचर टिल द वाटर इवेपरेट्स. तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, द हीट एनर्जी रिक्वायर्ड टू चेंज द स्टेट ऑफ अ सब्सटेंस इज कॉल्ड लेटेंट हीट. तो जो एनर्जी एक सब्सटेंस के स्टेट को चेंज करता है उसको लेटेंट हीट बोलता है, और वो हिडन होता है, वो थर्मोमीटर पे नहीं दिखता, क्योंकि चेंज ऑफ स्टेट हमेशा कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पे टेक प्लेस करता है. लेटेंट हीट दो टाइप की होती है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और दूसरा लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन. लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या है, द एनर्जी एब्जॉर्ब बाय सॉलिड टू गेट कन्वर्टेड इनटू लिक्विड एट फिक्स्ड टेम्परेचर एट मेल्टिंग पॉइंट. लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन क्या है, द एनर्जी एब्जॉर्ब बाय लिक्विड टू गेट कन्वर्टेड इनटू वेपर एट रूम टेम्परेचर. लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन ऑफ आइस इज 3.34 into 10 raised to 5 joules per kg, and latent heat of vaporization of water is 2.25 into 10 raised to 6 joule per kg. चलो इसका हम लोग थोड़ा सा dissection करते हैं, ठीक है. So इसका meaning क्या है, इसका meaning मैं यहाँ पे लिखता हूँ. This means the latent heat of fusion of ice is 3.34 into 10 raised to 5 joules per kg means that 1 kg of ice requires, sorry, 1 kg of ice at 0 degree Celsius requires 3.34 into 10 raised to 5 joules of heat. तुम सोचोगे ये जूल क्या है, जूल इज SI यूनिट ऑफ हीट. हीट को मेजर करने के लिए जूल में मेजर करते हैं, ठीक है. तो 1 kg of ice requires this much heat. 1 kg of ice at 0 degree Celsius requires this much heat to convert into 1 kg of water at 0 degree Celsius. Temperature note करना 0 degree है, लेकिन heat absorb करता है वो, क्यों, क्योंकि उसको अपना state change करना है. चलो इसको भी हम लोग यहाँ पे define करते हैं. So 1 kg of water at 100 degree Celsius requires 2.25 into 10 raised to 6 joules of heat to convert into 1 kg of steam या फिर vapor, steam लिखता हूं मैं, ठीक है, at 100 डिग्री सेल्सियस. देखो दोनों का टेम्परेचर 100 है, स्टीम का और वाटर का, लेकिन स्टीम ने हीट एब्जॉर्ब करके वाटर बनाया. तो मुझे बताओ स्टीम ज्यादा गर्म है या वाटर ज्यादा गर्म. अगर किसी के साथ एक्सीडेंट होता है उसके ऊपर 100 डिग्री सेल्सियस का बॉइलिंग वाटर गिरता है उसके हाथ पे, और दूसरे केस में किसी के ऊपर 100 डिग्री सेल्सियस का स्टीम उसके साथ, उसके हाथ के साथ कांटेक्ट में आता है, किसको ज्यादा सीवियर बर्न होगा, सोचो और बताओ. हु विल बी सीवियरली बर्नड बिटवीन अमोंग दीज टू पर्सन. वन पर्सन कम्स इन टू कॉन्टैक्ट विद 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ बॉइलिंग वाटर, अदर पर्सन कम्स इन टू कॉन्टैक्ट विद 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ स्टीम, एंड द आंसर इज 100 डिग्री सेल्सियस ऑफ स्टीम
will cause more burning, more damage. Why? Because 100 degree Celsius of steam has got 2.25 into 10 raised to 6 joule of heat more than 100 degree Celsius of water. स्टीम्स के बर्न ज्यादा सीवियर होते हैं, ज्यादा खतरनाक होते हैं. अगर तुम्हारा हाथ स्टीम के साथ कॉन्टैक्ट में आता है, इट विल बी वेरी वेरी सीवियर. ठीक है, वैसे ही और एक क्वेश्चन मैं तुम्हें पूछता हूं ये आइस के बारे में. अगर आई एम सॉरी अबाउट दैट. अगर तुम्हारे घर पे गेस्ट आते हैं, अरे यार ये क्या हो रहा है. हाँ, अगर तुम्हारे घर पे गेस्ट आते हैं, ठीक है, तुम्हारी मम्मी बोलती है कि बेटा गेस्ट आए हैं, ये गेस्ट को हम लोग पिलाएंगे कोल्ड ड्रिंक. ठीक है, गेस्ट को क्या पिलाना है? कोल्ड ड्रिंक. तो तुम ग्लास में कोल्ड ड्रिंक निकालते हो या जो भी तुम बनाते हो, कुछ घर पे शरबत या जो भी वो बनाते हो तुम. ठीक है, तो मम्मी बोलती है बेटा गर्मी बहुत ज्यादा है, इसको ठंडा देना, ठंडा ठंडा कोल्ड ड्रिंक देना गेस्ट को. तो तुम बोलते हो ठीक है मम्मा, मैं ठंडा दूंगा, दूंगी दूंगा जो भी है. ठीक है, सो तुम बोलते हो अरे हमने तो फिजिक्स पढ़ा है, आइस तो नहीं है फ्रिज में, लेकिन वाटर है और वाटर 0 डिग्री सेल्सियस पे है, तो मैं इसमें वाटर ऐड कर देता हूँ. तो तुम पेप्सी से भरते हो आधा ग्लास और थोड़ा उसमें पानी डाल देते हो 0 डिग्री सेल्सियस. फिर मम्मी बोलती है बनाया बेटा कोल्ड ड्रिंक रेडी है, आइस डाला ठंडा किया. तो बोलते हो हाँ. तो मम्मी बोलती है आइस किधर है? तो तुम बोलते हो मम्मी मैंने फिजिक्स में पढ़ा है वाटर भी 0 डिग्री सेल्सियस पे होता है. तो मम्मी फिर क्या करती है पता है? चप्पल निकाल के तुम्हारी पिटाई करती है. बदमाश बदमाश तो नहीं बोलेगी, लेकिन क्या बोलेगी? डफर, बेवकूफ, ये तेरे को समझ में नहीं आता? गेस्ट को ऐसे पानी वाला कोल्ड ड्रिंक पिलाएंगे क्या? आइस वाला कोल्ड ड्रिंक पिलाना चाहिए. तुम बोलोगे मम्मी फर्क क्या है, दोनों तो 0 डिग्री सेल्सियस पे है. तो फिर मम्मी बोलेगी कौन है तुम्हारा फिजिक्स टीचर, ठीक से पढ़ाया नहीं लगता है. तो याद रखो ये केस नहीं होना चाहिए तुम्हारे साथ, इसलिए मैं बता रहा हूं ये चीज याद रखो. अगर तुम्हारे घर पे गेस्ट आते हैं, उनको कोल्ड ड्रिंक देना है तुम्हें ठंडा, तो वाटर मत ऐड कर देना, प्लीज वाटर मत ऐड करना. क्योंकि आइस जब वाटर में कन्वर्ट होता है तो वाटर के पास 3.34 इंटू 10 रेज टू 5 जूल्स ऑफ हीट ज्यादा होती है. भले वाटर 0 डिग्री सेल्सियस पे है, लेकिन वाटर के पास ज्यादा हीट है. तो दोनों में से ठंडा कौन है, कूलर कौन है? आइस एट 0 डिग्री सेल्सियस. इसलिए हम आइस ऐड करते हैं ठंडा करने के लिए, वाटर से ठंडा नहीं होता है. तो कभी भी किसी के कोल्ड ड्रिंक में ठंडा पानी मिक्स करके उसको ठंडा करने की कोशिश मत करना, नहीं तो चप्पल पड़ेगी तुमको घर से सबसे पहले, और फिर फिजिक्स की एग्जाम में जाओगे 0 मार्क्स मिलेंगे, वो अलग फिजिक्स या केमिस्ट्री है जो जो भी है. समझ में आया तुम्हें? तो विच इज मोर कूलर, आइस एट 0 डिग्री और वाटर एट 0 डिग्री? आइस एट 0 डिग्री. विच इज मोर हॉटर, वाटर एट 100 डिग्री और स्टीम एट 100 डिग्री? स्टीम एट 100 डिग्री इज मोर हॉटर. अभी तुम्हें समझ में आया? काफी अच्छे एग्जाम्पल से मैंने समझाया. चलो, तो ये क्या है? तो ये इंटर कन्वर्जन ऑफ मैटर दिखा है यहां. स्टीम को अगर कूल करोगे, अच्छा ये उल्टा दिखा रहे, उल्टा स्टेट. स्टीम को कूल करने से 100 डिग्री से नीचे लाने से कंडेंसेशन होता है. क्या होता है? कंडेंसेशन. तो जैसे वाटर का स्टीम में कन्वर्ट होना बॉइलिंग है, स्टीम का वाटर में कन्वर्ट होना कंडेंसेशन है. फिर वाटर को तुम अगर 0 डिग्री से बिलो कूल करोगे तो सॉलिडिफिकेशन होता है. मतलब आइस का वाटर में कन्वर्ट होना मेल्टिंग है, तो वाटर का आइस में कन्वर्ट होना सॉलिडिफिकेशन है. ठीक है, मतलब इंटर कन्वर्जन ऑफ मैटर पॉसिबल है, होता है, हो सकता है, हो रहा है हमारे अराउंड, और उसके पीछे का साइंस क्या है वो हमने आज पढ़ा. ठीक है, सो क्या है एक्टिविटी? अच्छा, कुछ चीजें डायरेक्टली सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो सकती है, ये है नेक्स्ट टॉपिक. सॉलिड टू गैस एंड गैस टू सॉलिड, ये इंटर कन्वर्जन भी पॉसिबल है, और इसको हम लोग एक स्पेशल नाम बोलते हैं, सब्लिमेशन.
गंदे हैंडराइटिंग, सबलीमेशन, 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 सबलीमेशन का मतलब क्या होता है? सबलीमेशन का मतलब व्हेन सब्सटेंस डायरेक्टली कन्वर्ट गेट कन्वर्टेड इनटू सॉलिड टू गैस एंड गैस टू सॉलिड. तो ऐसे कुछ सब्सटेंसेस है, अब तुम देख रहे हो बहुत सारा, वो कोरोना के टाइम पे अभी तो काफ़ी आया है, कैम्फर. कैम्फर जलाने से कोरोना नहीं होता, ये कैम्फर की बात कर रहे हैं, यहाँ पे कैम्फर की बात की है. तो इस एक्सपेरिमेंट में क्या किया है पता है? एक चाइना डिश में, चाइना डिश एक डिश होती है जिसको तुम डायरेक्टली बर्नर के ऊपर गॉज रख के हीट कर सकते हो, कैम्फर रखा है थोड़ा, और वो कैम्फर हीट होता है ना, सीधा वेपर में कन्वर्ट होता है, और वो वेपर उसके ऊपर एक इन्वर्टेड फनल अगर रखेंगे तो इन्वर्टेड फनल के जो बाउंड्रीज है, जो ग्लास है उसका ऊपर का सरफेस है, ऊपर कॉटन प्लग डाल देना है ताकि कैम्फर के वेपर बाहर ना जाए, तो वो इन्वर्टेड फनल के सरफेस के ऊपर ये कैम्फर पूरा डिपॉजिट हो जाएगा. उसको बोलते हैं सॉलिडिफिकेशन, डिपॉजिशन बोलते हैं उसको. तो कैम्फर डायरेक्टली सॉलिड से गैस में कन्वर्ट होता है और गैस से वापस सॉलिड में कन्वर्ट होता है. ऐसे दूसरे सब्सटेंस भी है, सिर्फ कैम्फर नहीं है. एक दूसरा सब्सटेंस है वो है नेफ्थलिन, नेफ्थलिन, नेफ्थलिन बॉल्स. देखे नेफ्थलिन बॉल्स तो तुम्हारे बाथरूम में या कबर्ड में मम्मी रखती होगी, वाइट कलर के छोटी गोलियां होती है, बॉल्स होते हैं, और वो धीरे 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 छोटे हो जाते हैं. ये क्यों रखते हैं? बिकॉज इंसेक्ट्स ना आए, इनकी स्मेल से कॉकरोचेज इंसेक्ट्स नहीं आते, इसलिए कबर्ड में और बाथरूम में रखा जाता है नेफ्थलिन बॉल्स को. ठीक है, और एक दूसरा सब्सटेंस है जो सब्लिमेबल है वो है अमोनियम क्लोराइड. क्या है? अमोनियम, अमोनियम क्लोराइड केमिकल का नाम है. ये भी ऐसा वाइट कलर का सब्सटेंस है अमोनियम क्लोराइड, जिसको हीट करने से डायरेक्टली, वो सॉलिड होता है, डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाता है, और कूल करने से वापस गैस से सॉलिड हो जाता है, लिक्विड होता ही नहीं है. ठीक है, सब्लिमेशन. अच्छा, ये तो हो गया इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर. अब इफेक्ट ऑफ प्रेशर क्या है? तो याद रखना कि जब भी किसी भी मैटर पे प्रेशर एग्जर्ट करेंगे तो उसके पार्टिकल और पास में आ जाते हैं, और पार्टिकल पास में आने से उसका स्टेट चेंज हो सकता है. सो गैस के पार्टिकल्स के ऊपर अगर प्रेशर एग्जर्ट किया तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो सकते हैं. तो यहाँ पे उसका ही डेफिनेशन दिया है, द प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ गैस डायरेक्टली, सॉरी, गैस इनटू अ लिक्विड बाय इंक्रीजिंग प्रेशर और डिक्रीजिंग टेम्परेचर इज कॉल्ड लिक्विफैक्शन. ये वर्ड याद रखना, लिक्विफैक्शन. लिक्विफैक्शन क्या होता है? गैस के ऊपर प्रेशर एग्जर्ट करके और टेम्परेचर डिक्रीज करके उसको लिक्विड में कन्वर्ट करना, उसको लिक्विफैक्शन बोलते हैं. इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है तुम्हारा लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, LPG. जो तुम्हारे घर पे सिलेंडर है ना, वो लिक्विड है, बट वो एक्चुअली गैस है जिसको कंप्रेस करके रखा गया लिक्विड फॉर्म में. जैसे ही तुम रेगुलेटर को ऑन करते हो और गैस उसमें से जब प्रेशर कम होता है तो बाहर गैस निकलता है, और वो गैस को तुम बर्न करके खाना पकाते हो. तो इफेक्ट ऑफ प्रेशर क्या है? गैस पे प्रेशर इंक्रीज करने से वो लिक्विफाइड हो जाता है. ठीक है, तो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में कौन जानता है? सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड, जिसको ड्राई आइस भी बोलते हैं, वो तुम्हें पता है, वो स्टेज शोज होते हैं, कुछ म्यूजिक शोज होते हैं या फिर थिएटर्स, उसमें कभी कभी ऐसा स्पेशल इफेक्ट करने के लिए स्टेज पे ऐसा वाइट कलर का स्मोक दिखता है. वो जो वाइट कलर का स्मोक है ना, वो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है. वो ऐसा थिक कार्बन डाइऑक्साइड है, गैस ही दिखता है वो, लेकिन एक्चुअली वो सॉलिडिफाइड फॉर्म में है, इसलिए वो थिक वाइट फ्यूम जैसा दिखता है. ठीक है, तो दैट इज बाय अप्लाइंग प्रेशर ऑन कार्बन डाइऑक्साइड वी कैन कन्वर्ट इट इनटू दैट सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड, ड्राई आइस भी बोलते हैं उसको. वापस वो लोग ने एक्सप्लेन किया है इंटर कन्वर्जन ऑफ मैटर. ठीक है, और सब ट्राइंगल है ये, बेसिकली बहुत सिंपल ट्राइंगल है, इसके ऊपर हम लोग ने बहुत बातें की. चलो इवेपरेशन पे आते हैं. तो इवेपरेशन क्या है? सो इवेपरेशन इज अ प्रोसेस इन विच लिक्विड डायरेक्टली चेंजेस इनटू अ गैस. अ लिक्विड डायरेक्टली चेंजेस इनटू अ गैस विदाउट हीटिंग इट या विदाउट बॉइलिंग इट. मतलब लिक्विड सीधा सीधा वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, बट बॉइलिंग की जरूरत नहीं है, रूम टेम्परेचर पे ही होता रहता है, उसी को इवेपरेशन बोलते हैं. तो इवेपरेशन के एग्जाम्पल क्या है?
सबसे बड़ा एग्जांपल है एटमॉस्फेरिक इवेपरेशन। सी वाटर, रिवर वाटर, पॉन्ड वाटर, ये सारे वाटर के सोर्सेस में जब समर में या फिर कोई भी सीजन में जब हीट होती है, तो हीट की वजह से, सन के लाइट हीट की, सनलाइट की वजह से ये वाटर इवेपरेट होता है, और इवेपरेट होके वाटर वेपर में कन्वर्ट होता है। वाटर वेपर से हमने क्लाउड्स बनते हैं, क्लाउड्स बन के फिर से वापस वो कंडेंस होके रेन आता है। तो ये वाटर साइकिल है, तुम जानते होंगे इसके बारे में, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है इवेपरेशन का, और ये रूम टेम्परेचर पे होता है, इसको कोई सी वाटर को बॉइल नहीं करना पड़ता, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है कपड़े सुखाने, तुम देते हो, गीले कपड़े सूखते कैसे हैं, गीले कपड़े का पानी कैसे सूख जाता है, क्योंकि इवेपरेशन होता है। तो तुमने देखा होगा कि रेनी सीजन में इवेपरेशन कम होता है, क्यों, क्योंकि ऑलरेडी इतना सारा ह्यूमिडिटी वाटर वेपर प्रेजेंट है, तो वो इवेपरेशन का रेट कम हो जाता है। इसके बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं। अच्छा, दूसरा हमने पढ़ा है कि हमने देखा है कि जब हम लोग मॉपिंग करते हैं, फ्लोर को मॉप करते हैं, पोछा लगाते हैं, तो फ्लोर गीला होता है, उसको सुखाने के लिए हम क्या करते हैं, फैन चालू कर देते हैं, हवा से इवेपरेशन फास्ट हो जाता है, राइट। ये सब इवेपरेशन हमारे अराउंड हो रहा है, रोज हम देखते हैं, ठीक है। तो ये इवेपरेशन क्या है, इसकी डेफिनेशन देखो। द फिनोमेना ऑफ चेंज ऑफ लिक्विड इनटू वेपर एट एनी टेम्परेचर बिलो इट्स बॉइलिंग पॉइंट इज कॉल्ड इवेपरेशन। तो इवेपरेशन रूम टेम्परेचर पे होता है या एनी टेम्परेचर बिलो बॉइलिंग पॉइंट पे होता है, मतलब इवेपरेशन में बॉइलिंग नहीं होता, फिर भी वाटर या लिक्विड अपने वेपर स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। तो फैक्टर्स क्या है इवेपरेशन को इफेक्ट करने वाले, यहाँ पे कुछ फैक्टर्स, एक्टिविटी पे नहीं जाता हूँ मैं, डायरेक्टली फैक्टर्स पे आता हूँ और बात करके ही तुम्हें समझाऊंगा। पहले तो इंक्रीज ऑफ सरफेस एरिया ऑफ लिक्विड, लिक्विड का सरफेस एरिया जितना ज्यादा उतना रेट ऑफ इवेपरेशन, मतलब स्पीड ऑफ इवेपरेशन ज्यादा। सिंपल मैं बताऊं, कपड़े सुखाते हो तो कपड़े को ऐसा फैला के रखते हो, स्प्रेड करके रखते हो, या फिर ऐसे ही डाल देते हो, नहीं, तुम उसको तुम्हारा जो कपड़े सुखाने का रस्सी है उस पर तुम उसको फैला के रखते हो, फैला के सुखाते हो, क्यों, क्योंकि जितना स्प्रेड रहेगा सरफेस एरिया उतना ज्यादा रहेगा वेट क्लोथ का, और उतना इवेपरेशन ज्यादा हो। और एक एग्जाम्पल देख लो कि तुम अपनी खिड़की में एक ग्लास पानी रखो, और दूसरा एक एक सॉसर ले लो, और वो सॉसर में या फिर ओपन डिश में पानी रखो, और देखो कि 3 घंटे बाद क्या होता है। 3 घंटे बाद वो जो डिश है उसका पानी इवेपरेट हो जाएगा, लेकिन ग्लास का पानी इवेपरेट नहीं होगा। ग्लास में सरफेस एरिया कम था और वो डिश में सरफेस एरिया ज़्यादा था, तो सरफेस एरिया ज़्यादा तो इवेपरेशन का रेट भी ज़्यादा। इंक्रीज इन टेम्परेचर, जितना ज्यादा टेम्परेचर उतना ज्यादा इवेपरेशन। मेरे को बताओ विंटर में कपड़े जल्दी सूखेंगे या समर में, ऑफकोर्स समर में, क्योंकि समर में टेम्परेचर ज्यादा होता है, क्योंकि टेम्परेचर ज्यादा होने से जो पार्टिकल्स है लिक्विड के उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, तो वो इजिली वेपर स्टेट में कन्वर्ट हो जाते हैं। ह्यूमिडिटी देखो, ह्यूमिडिटी जितनी कम इवेपरेशन उतना ज्यादा। ह्यूमिडिटी मतलब क्या है, द प्रेजेंस ऑफ वाटर वेपर अराउंड यू, दैट इज ह्यूमिडिटी। तो ह्यूमिडिटी कब ज्यादा होती है, रेन में, रेनी सीजन में, मॉनसून में ज्यादा होती है ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी ज्यादा होने से जो वाटर वेपर्स है ऑलरेडी जो प्रेजेंट है तुम्हारे कपड़ों में या कोई भी सरफेस पे, वो जल्दी से एटमॉस्फेयर में मिक्स नहीं होना चाहते, क्योंकि एटमॉस्फेयर में ऑलरेडी बहुत ज्यादा वाटर वेपर है इन द फॉर्म ऑफ वेपर। तो एयर ज्यादा वाटर वेपर होल्ड नहीं कर पाता एट अ गिवन टेम्परेचर, इसलिए ह्यूमिडिटी ज्यादा होने की वजह से इवेपरेशन का रेट कम हो जाता है, कपड़े सूखते हैं लेकिन बहुत टाइम लगता है। विंड स्पीड, विंड स्पीड जितनी ज्यादा उतना इवेपरेशन ज्यादा, इसलिए हम लोग फैन ऑन करते हैं ना फ्लोर को सुखाने के लिए, ताकि विंड स्पीड ज्यादा हो जाएगी, वाटर वेपर के जो पार्टिकल्स हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी भी ज्यादा होगी, और वो काइनेटिक एनर्जी से वो जल्दी इवेपरेट हो जाएंगे, इसीलिए क्लोथ्स विंडी डे पे भी जल्दी सूखते हैं, और हमारा फ्लोर फैन ऑन करने से, फैन फास्ट करने से जल्दी सूखता है। कुछ चीजें हमें ठंडी भी करनी होती है, गर्म चीज है, तो हम लोग उसको फैन के नीचे रखते हैं, ताकि उसमें से जल्दी से वेपर सारे निकल जाए और अपने साथ वो सारी हीट ले जाए और वो चीज ठंडी हो जाए। इसलिए हम लोग वो सॉसर में, कुछ लोग तुमने देखा होगा चाय को निकाल के ठंडी करने के लिए सॉसर में निकाल के फूंक मार के पीते हैं और आवाज करके ऐसे,
आवाज करने का इससे कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है? जस्ट आई एम जस्ट किडिंग विथ यू. ओके, सो इवेपरेशन सरफेस एरिया के साथ इंक्रीज होता है, टेम्परेचर के साथ भी इंक्रीज होता है, लेकिन ह्यूमिडिटी के साथ डिक्रीज होता है इवेपरेशन, और विंड स्पीड के साथ इंक्रीज होता है. लिक्विड के नेचर पे भी डिपेंड करता है इवेपरेशन. जैसे तुम्हें पता है वो नेल पॉलिश रिमूवर, एसीटोन नेल पॉलिश रिमूवर, उसको हाथ में लो तो तुरंत इवेपरेट हो जाता है और ठंडा भी लगता है. तो जब भी इवेपरेशन होता है ना, वो जिस बॉडी के साथ वो लिक्विड कॉन्टैक्ट में, उसको वो ठंडा करके जाता है, क्योंकि इवेपरेट होने के लिए वो हीट एब्जॉर्ब करेगा ना, लेटेंट हीट ऑफ इवेपरेशन, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, इसलिए वो बॉडी को ठंडा करता है. तो तुम्हारे हाथ में वो नेल पॉलिश रिमूवर लेके देखो और उसको फैन के नीचे रखो, तुरंत इवेपरेट हो जाएगा और हाथ में ठंडा ठंडा लगेगा. यही है हमारा नेक्स्ट टॉपिक, इवेपरेशन कॉजेस कूलिंग. ऑलवेज रिमेंबर कि जब भी इवेपरेशन होगा, द पार्टिकल्स विच इवेपरेट दे विल एब्जॉर्ब लॉट ऑफ हीट टू गेट इवेपरेटेड. फ्रॉम हूम? फ्रॉम द सब्सटेंस फ्रॉम विच दे आर इवेपरेटिंग. अगर लिक्विड इवेपरेट हो रहा है तो लिक्विड जिस सब्सटेंस से इवेपरेट होता है उससे वो हीट एब्जॉर्ब करके इवेपरेट होगा. इसलिए क्या होगा कि लिक्विड का लिक्विड जब लिक्विड के कुछ पार्टिकल्स जब इवेपरेट होंगे तो लिक्विड का टेम्परेचर कम हो जाएगा, ठीक है? इसका एग्जाम्पल देखो, पहले ही नेल पॉलिश रिमूवर वाला मैंने बताया, वही एग्जाम्पल है. अच्छा, सनी हॉट डे में तुम्हें पता होगा, गांव में जब धूप होती है तो ऑन अ सनी हॉट डे पीपल स्प्रिंकल वाटर ऑन देयर रूफ एंड इन द इन फ्रंट ऑफ देयर हाउसेस. जो आंगन होता है, रूफ होता है, उसमें पानी छिड़कते हैं. क्यों? क्योंकि उससे पानी जब हॉट सनी डे पे छिड़का जाता है, उससे क्या होता है कि व्हेन द वाटर गेट्स इवेपरेटेड इट कॉजेज कूलिंग. ठंडी हवा आती है उससे, ठीक है? तो हॉट सरफेस को कूल करने में ये हेल्प करता है. अच्छा, और एक एग्जाम्पल मैं बताता हूँ. मटका, अर्दन पॉट या मटका क्यों यूज करते हैं समर में? क्योंकि अर्दन पॉट में छोटे छोटे होल्स होते हैं, वो होल्स में से वाटर कंटिन्यूसली ड्रॉप बाय ड्रॉप बाहर आता रहता है, और वो वाटर समर में इवेपरेट होता है, और वो वाटर जब इवेपरेट होता है तो मटके के अंदर का पानी को और ठंडा कर लेता है, क्योंकि टू इवेपरेट इट एब्जॉर्ब्स हीट फ्रॉम द वाटर प्रेजेंट इनसाइड द मटका, इनसाइड द अर्दन पॉट. सो इट एब्जॉर्ब्स द हीट फ्रॉम इट, द वाटर इनसाइड द मटका बिकम्स मोर कूलर एंड द वाटर आउटसाइड गेट्स इवेपरेटेड. सो दिस इज हाउ मटका वर्क्स. मटका इज साइंटिफिक मैन. ओके, हमें कॉटन के क्लोथ क्यों पहनने चाहिए समर में? क्योंकि कॉटन के क्लोथ में छोटे छोटे होल्स होते हैं. समर में हम ज़्यादा परस्पायर मतलब स्वेट करते हैं, तो वो स्वेट कॉटन के क्लोथ के थ्रू, कॉटन का क्लोथ गीला हो जाता है, तुरंत उसमें से इवेपरेट हो जाता है ये स्वेट, और हमारी बॉडी को ठंडा रखता है. तो कॉटन के कपड़े पहनने से हमें कूल फील होता है, अच्छा फील होता है. इसलिए समर में नायलॉन के क्लोथ्स नहीं पहनना चाहिए, कॉटन के क्लोथ्स पहनना चाहिए. Why do we see water droplets on the surface of glass containing ice cold water? देखा होगा तुमने, ठंडे पानी वाले ग्लास को अगर तुम ध्यान से देखोगे तो उसमें बाहर ऐसे वाटर के ड्रॉप्स बन जाते हैं. ये कहाँ से आते हैं वाटर के ड्रॉप्स? एक्चुअली ठंडे पानी का ग्लास का जो बाहर का टेम्परेचर है वो भी कूल होता है, तो एटमोसफियर में जितने भी वेपर्स है वो कोल्ड सर्फेस के ऊपर कंडेंस हो जाते हैं. उनको कोल्ड सर्फेस मिलता है, उसके साथ कॉन्टैक्ट में आते ही वो कंडेंस हो जाते हैं. इसलिए ये एक प्रूफ भी है कि हमारे अराउंड बहुत सारे वाटर वेपर है, हमने दिखते नहीं है हमको, क्योंकि वो गैसियस फॉर्म में, बट जैसे ही उसको कूल सरफेस मिलती है वो उसके ऊपर कंडेंस हो जाते हैं, इसलिए ड्रॉप्स ऑफ वाटर दिखते हैं हमें आइस कोल्ड वाटर के ग्लास पे. अच्छा, और भी स्टेट्स है मैटर के. एक प्लाज्मा स्टेट है. प्लाज्मा स्टेट सुपर एनर्जेटिक एक्साइटेड पार्टिकल्स का स्टेट है. इसके बारे में ना तुम यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हो, जबकि ये तुम्हारे सिलेबस में नहीं है, बट एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है. जो तुम्हारे नियॉन साइन बल्ब्स होते हैं ना, नियॉन साइंस, जो बड़े बड़े स्टोर्स मॉल्स में तुम्हें नियॉन साइंस दिखती है, उसमें प्लाज्मा होता है. वो जो नियॉन गैस होता है वो प्लाज्मा स्टेट में होता है, ठीक है? वो ग्लो करता है, प्लाज्मा स्टेट एक स्पेशल कलर के साथ ग्लो करता है. और 1920 में एक इंडियन फिजिसिस्ट थे जिनका नाम था सत्येंद्र नाथ बोस, उन्होंने एक फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर भी बताया था.
तो तीन स्टेट तो हो गए, सॉलिड, लिक्विड और गैस। चौथा स्टेट प्लाज्मा, और फिफ्थ स्टेट है बोज आइंस्टाइन कंडेंसेट, BEC। और ये कैसे बनता है? एक गैस को बहुत ज्यादा कूल करेंगे लो डेंसिटी पे, तब जाके ये स्टेट बनता है। और इनको बोज आइंस्टाइन कंडेंसेट के लिए कुछ साइंटिस्ट को 2001 में नोबेल प्राइज भी मिला था फॉर दैट स्पेशल स्टेट। ठीक है, सो दैट वॉज योर चैप्टर। तो कुछ सॉल्ड एग्जाम्पल भी है, चलो कर लेते हैं। विच फिनोमिना अकर्स ड्यूरिंग द फॉलोइंग चेंजेस? ड्राइंग ऑफ वेट क्लोथ्स। ड्राइंग ऑफ वेट क्लोथ्स क्या है ये? बॉइलिंग है ना, बॉइलिंग होता है? नहीं होता बॉइलिंग, इवेपोरेशन। डिक्रीज ऑफ साइज ऑफ नैप्थलीन बॉल्स, सब्लिमेशन। तुम खुद ही आंसर दे रहे होगे, है ना? फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड्स, क्या होता है फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड्स? फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड्स इज कंडेंसेशन। अच्छा, कंडेंसेशन तो फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड्स है, रेन को क्या बोलेंगे? प्रेसिपिटेशन। रिमेंबर, प्रेसिपिटेशन। कन्वर्जन ऑफ सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड इंटू कार्बन डाइऑक्साइड गैस, सब्लिमेशन। क्यों सब्लिमेशन? गैस टू सॉलिड मतलब डायरेक्ट सब्लिमेशन ना, सॉलिड टू गैस डायरेक्ट सब्लिमेशन। कन्वर्जन ऑफ अमोनिया गैस इंटू लिक्विड अमोनिया, लिक्वी लिक्वी लिक्विफैक्शन, लिक्विफैक्शन। गैस से लिक्विड में कन्वर्ट होना लिक्विफैक्शन होता है, याद रखना। करेक्ट। इन द फॉलोइंग एग्जाम्पल स्टेट विच ऑफ द फैक्टर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द चेंज इन रेट ऑफ इवेपोरेशन एंड इज इफेक्टिव? वेट क्लोथ्स ड्राई फास्टर ऑन स्प्रेडिंग देम, इंक्रीजिंग सरफेस एरिया। सरफेस एरिया इंक्रीज किया, इसकी वजह से ही तो ये फास्ट ड्राई हो रहा है। क्लोथ्स ड्राई फास्टर ऑन अ विंडी डे, विंड स्पीड। विंड स्पीड ज्यादा मतलब रेट ऑफ इवेपरेशन ज्यादा। क्लोथ्स टेक लॉन्गर टाइम टू ड्राई ऑन अ रेनी डे, ह्यूमिडिटी। इंक्रीज इन ह्यूमिडिटी डिक्रीजेस द रेट ऑफ इवेपरेशन। क्लोथ्स ड्राई फास्टर इन सन रादर देन इन शेड, इंक्रीज इन टेम्परेचर। इंक्रीज इन टेम्परेचर रेट्स इंक्रीजेस द रेट ऑफ इवेपरेशन। करेक्ट। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स? करेक्ट द फॉल्स स्टेटमेंट। व्हेन वी पोर सम नेल पॉलिश रिमूवर ऑन आवर पाम वी फील वार्म। फॉल्स फॉल्स, वी फील कोल्ड। व्हाई वी फील कोल्ड? बिकॉज व्हेन द नेल पॉलिश रिमूवर इवेपरेट्स फ्रॉम आवर हैंड, इट टेक्स अवे सम हीट फ्रॉम आवर हैंड एंड देन इट इवेपरेट्स, दैट्स व्हाई वी फील कोल्ड। इवेपरेशन इंक्रीजेस बाय इंक्रीज इन ह्यूमिडिटी। फॉल्स। Evaporation decreases by increase in humidity because air cannot hold more quantity of water vapor at a certain temperature. That's why if the humidity is higher, the rate of evaporation will be lesser. Boiling point of a liquid is always constant irrespective of atmospheric pressure. No, false. Boiling point is constant at a constant atmospheric pressure. If the atmospheric pressure changes, boiling point also changes. इसका एक एग्जाम्पल दूं, तुम्हें बहुत अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ। तुम्हारे नॉर्मल सी लेवल पे, यहाँ पे मुंबई में, वाटर कितने डिग्री सेल्सियस पे बॉइल होता है? 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉइल होता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है? 1 ATM। तुम जाओ हिमाचल प्रदेश, ठीक है, माउंटेन पे चले जाओ, हिमाचल प्रदेश के हाई माउंटेन पे, तो वाटर कितने डिग्री सेल्सियस पे बॉइल होगा पता है तुमको? वाटर जल्दी बॉइल हो जाता है, ठीक है, वाटर 80 डिग्री सेल्सियस पे ही बॉयल हो जाता है। ठीक है, क्योंकि वहां पे जो प्रेशर है इट इज लेस देन 1 ATM। प्रेशर इज लेस देन 1 ATM, प्रेशर वहां पे कम हो जाता है, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाता है। मतलब बॉइलिंग पॉइंट कांस्टेंट कब रहेगा? जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड गेट्स कन्वर्टेड इनटू गैशियस स्टेट डायरेक्टली एंड द प्रोसेस इज कॉल्ड सब्लिमेशन। सॉलिड गेट्स कन्वर्टेड इंटू, हाँ सही है, ट्रू है ये तो, ट्रू है। फॉल्स फॉल्स फॉल्स, ट्रू। इफ द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सब्सटेंस इज अबाउ रूम टेम्परेचर अंडर एटमोस्फेरिक प्रेशर इट इज क्लासिफाइड एज लिक्विड। ट्रू, करेक्ट है, ये भी सही है। अगर बॉइलिंग पॉइंट रूम टेम्परेचर से ज्यादा है तो वो लिक्विड है।
बॉइलिंग पॉइंट रूम टेम्परेचर से कम है, मतलब वो गैस ही होगा। हाँ सही तो है। सो फॉल्स फॉल्स फॉल्स, ट्रू ट्रू, करेक्ट है। ठीक है, चैप्टर खत्म हो गया। ये वाला होमवर्क देखो, 30 क्वेश्चंस है, और भी बहुत सारा होमवर्क दे रहा हूँ तुम्हें आज। बहुत बढ़िया होमवर्क तुम्हें आज मिलने वाला है, ठीक है। सो चैप्टर खत्म हो गया अपना। सोचो, दो क्लास में, दो वीडियो में चैप्टर खत्म हो गया। तो टॉपिक पे डिपेंड करता है, जैसे फिजिक्स में हमको 6 वीडियोज लगे, 7 वीडियोज लगे एक चैप्टर कंप्लीट करने के लिए। उसमें ज़्यादा लॉजिक है यार, इसमें ज़्यादा नहीं है, इतना प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए चैप्टर जल्दी खत्म हो गया, राइट। सो आई होप यू एन्जॉयड दिस वीडियो। होमवर्क खत्म करो, कुछ भी डाउट्स है मेरे से डिस्कस करो, ठीक है। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।